अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे और अपने बर्ड्स का बहुत अच्छे तरीके से ख्याल रखते होंगे। तो जैसे आपने तमिल देखा, बिल्कुल सही देखा है। माशाल्लाह हमारा फैसलाबाद में भी एक बहुत ज़बरदस्त बिलाल बर्ड कलेक्शन, मतलब बिलाल भाई की ब्लड लाइन आपको फैसलाबाद में, जो फैसलाबाद के इर्द गिर्द जो लोग रहते हैं, नज़दीक सिटीज़ है, वो जो है ना आराम से वहाँ से रिसीव कर सकते हैं बर्ड्स, जिसमें जावा, फिंच, लव बर्ड और कॉकटेल और आपको ऑस्ट्रेलियन एग्जीबिशन वगैरह मिल सकते हैं। तो हमारे नदीम भाई है जिनका ताल्लुक़ फैसलाबाद से है और रहते वो इंग्लैंड में वो जो है ना फैमिली भी वहीं पे रहती है, बच्चे भी, बच्चों की शादियाँ वगैरह भी वहीं पे हुई है। और नदीम भाई मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, दोस्त के साथ साथ एक बहुत अच्छे भाई हैं और बहुत सख्त तैयारी है हमारी। तो उनको कुछ मैंने बर्ड्स भिजवाए थे, दरमियान में मैं काफ़ी जो है ना आपको पता है वीडियोस नहीं बना सका, तो आपके लिए एक वीडियो, यहाँ तक कि ये पिंजरे बनाने की वीडियो वो भी अभी तक पेंडिंग है। काफ़ी सारे जो है ना ब्रीडिंग रिज़ल्ट आ चुके हैं जावा के, फिंचेस के, डव के, तो वो मैं वीडियो तो बनाता रहा हूँ, लेकिन वैसी बात आपको स्टार्टअप और जो है ना आपको वाइंड अप करना होता है वीडियो को, तो बताना होता है कि भाई आज इस वीडियो में क्या है। तो नदीम भाई को मैंने आज से तकरीबन 3 से 4 माह पहले तकरीबन 50 पेयर फिंच के जो है ना भेज दिए थे। माशाल्लाह उनके पास 2 क्लच आ चुके हैं और दोनों क्लच माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त क्लच आ चुके हैं, तो बड़े खुश थे। और उनसे मैंने जो है ना वादा किया था कि इंशाल्लाह आपकी वीडियो बनाऊंगा, तो तबीयत नासाज होने की वजह से उनकी वीडियो नहीं बना सका। आज मुझे टाइम मिल रहा है तो उसकी वीडियो मैं बना रहा हूँ। तो नदीम भाई जो है माशाल्लाह उनके पास जावा के गए हैं, मेरे पास से ब्रीडर, और 50 से फिंचेस के गए हैं और माशाल्लाह एक अच्छी जो है ना तो सेटअप हमने वहाँ पे बना लिया फैसलाबाद में, यानी मेरा ही समझो सेकंड सेटअप है वो। और आपको जो भी कंप्रोमाइज़, जो भी आपको रेट में मुनासिब करना हो और हर तरीके से आप उसके सेटअप पे जाके, यानी उनके नदीम भाई के छोटे भाई वहाँ पे देखते हैं सेटअप को। नदीम भाई तो होते हैं इंग्लैंड में, लेकिन उनके भाई पूरे सेटअप को देखते हैं और माशाल्लाह बहुत बेहतरीन सेटअप है उनके पास। लव बर्ड में काफ़ी अल्बाइनो तक जो है वैरायटी है, ठीक है। लव बर्ड में म्यूटेशंस है, काफ़ी सारी म्यूटेशंस है, पसनाटा, लुटीनो, ग्रीन फिशर, सब कुछ है उनके पास। उसके बाद कॉकटेल में उनके पास एक काफ़ी ह्यूज क्वांटिटी में कॉकटेल की भी काफ़ी वैरायटी है इनके पास। उसके बाद डव है उनके पास, एग्जीबिशन है और ऑस्ट्रेलियन है और काफ़ी सारे और बर्ड्स है। इंशाल्लाह मैं आपको सेटअप दिखाऊंगा किसी आने वाली वीडियो में, आपको उनका पूरा सेटअप दिखाऊंगा। इस वीडियो का मकसद ये है कि आप लोगों को सिर्फ बताना था, आप लोगों को आगाह करना था कि जो फैसलाबाद और फैसलाबाद के इर्द गिर्द जो नज़दीक जो है सिटीज़ है, शहर है, गाँव है, उनमें जो मुझसे बार बार कमेंट करते हैं बिलाल भाई वहाँ पे आपको 5 पेयर चाहिए, 10 पेयर चाहिए, तो 5 पेयर 10 पेयर के लिए इतने दूर हम कार्गो नहीं करा सकते। तो इंशाल्लाह आप वहीं नज़दीक से जो 20 किलोमीटर 10 किलोमीटर की डिस्टेंस होगी तो आप वहाँ से रिसीव कर सकते हैं। तो कुछ क्लिप्स मैंने उस टाइम बनाए थे जब मैं कार्गो कर रहा था, कार्गो का प्रोसीजर भी उसमें मैं इंशाल्लाह आपको बताऊँगा। फिंचेस पकड़ते पकड़ते कॉलोनी से इतना टाइम लग गया कि सुबह के मेरे ख्याल से 4 बज गए थे। तो फिंचेस भी आपको इंशाल्लाह दिखाता हूँ, एक ही माशाल्लाह सारी ज़बरदस्त और मुख्तलिफ़ किस्म के खूबसूरत कलर, जिसमें पेंगुइन तक, उसके बाद फ़ोन, सारी मिक्स, मतलब मिक्स ब्लैक चिक, ऑरेंज चिक, सब आपको मिक्स नज़र आएगी। और बड़ी ज़बरदस्त जो है ना माशाल्लाह उनका सेटअप बड़ा ह्यूज किस्म का खूबसूरत सेटअप बना है और सेटअप देख के इंशाल्लाह आपको बड़ा मज़ा आएगा। इंशाल्लाह फ्यूचर में हम उनके सेटअप पे जाएंगे और सेटअप में कुछ चेंजिंग करनी है, कुछ बर्ड्स ऐड करने हैं, कुछ बर्ड प्लम ऐड की काफ़ी पेयर है उनके पास। और प्लम ऐड अगर कोई लेना चाहे, प्लम ऐड की कुछ तकरीबन 10-12 पेयर है तो मुझसे रब्ता कर सकता है। फैसलाबाद से अगर कोई होगा तो उनको लिए मैं मुनासिब कर लूँगा, काफ़ी मुनासिब कर लूँगा। और अगर इस्लामाबाद से होगा तब भी मेरे से रब्ता कर लें तो मेरे सेटअप से भी ले सकते हैं, ठीक है। कॉकटेल के काफ़ी सारे जो है ना उनके पास चिक्स भी है और ब्रीडर पेयर भी है जो वो निकालना चाह रहे हैं। तो जो भाई लेना चाहते हैं तो मेरे से रब्ता कर सकते हैं मेरे नंबर पे 0321558837। और नदीम भाई का जो है ना जो फीडबैक है, जो उनको कार्गो मिली है, तो वो मैं यहाँ से अटैच कर रहा हूँ। आपको उनका फीडबैक नज़र आएगा कि माशाल्लाह उनका सेटअप कैसा चल रहा है। और उनका सेटअप मतलब वैसी बात है वो वहाँ से मैनेज करते हैं, उनके भाई देखते हैं, लेकिन उनको फीडबैक सारी भाई देते रहते हैं कि आपके सेटअप में क्या क्या हुआ, अंडे कितने आए, बच्चे कितने आए। तो मैंने उनसे एक कमिटमेंट की थी कि आज से 2 साल 3 साल बाद भी अगर आपके बर्ड ब्रीड ना करे तो आप बेशक वापस कर दीजिएगा। और आज 4 महीने गुजर चुके हैं, मैंने नदीम भाई को 3-4 फ़ोन किया कि नदीम भाई किसी बर्ड में भी कोई मसला हो, कोई मतलब ब्रीड ना कर रही हो, कोई बीमारी हो तो आप अभी वापस भेज सकते हैं। तो कहते हैं नहीं यार बिलाल भाई इंशाल्लाह इस सेटअप को काफ़ी और बढ़ाना है
और इंशाल्लाह मैं भी ज़ाहिर सी बात आगे बर्ड्स बढ़ाऊँगा, वो भी बढ़ाएंगे और सेटअप इंशाल्लाह और आगे बढ़ता रहेगा। तो ये सारी चीज़ें माशाल्लाह जावा की भी उनके पास ब्रीड आ चुकी है, फिंचेस की भी ब्रीड आ चुकी है, फिंचेस के उन्होंने 3 फ्लैश ले चुके हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत पसंद आएगी। नदीम भाई का क्लिप अटैच करता हूँ, उसके बाद दोबारा किसी वीडियो में आपको मिलता हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम बिलाल भाई, कैसे हैं जनाब? ठीक ठाक है, उम्मीद है इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। अच्छा बिलाल भाई, ये मैंने बताना था कि जो आपने बर्ड्स मुझे भेजे हैं वो माशाल्लाह हमने रिसीव कर लिए हैं। बिलाल भाई बहुत शुक्रिया, माशाल्लाह बर्ड जो हैं बहुत ही नाइस और अच्छी क्वालिटी में है और मैं आपका बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि जो आपने मेरी मदद की है। इसमें अच्छी चीज़ ढूंढने में बड़ा टाइम लगा है मुझे और जैसे मैं बर्ड्स चाहता था वैसे मुझे मिल गए। अल्लाह का शुक्र है आपकी मेहरबानी से। अल्लाह पाक आपको खुश रखे बिलाल भाई। और रिक्वेस्ट है आपसे कि मेरे लिए भी दुआ करना कि अल्लाह पाक हमारे इस काम में बरकत डाले और अल्लाह पाक आपको खुश रखे, जज़ा दे रब की ज़्यादा आपको और आपके बच्चों फैमिली को भी खुश रखे। बिलाल भाई उसमें टोटल जो है ना वो 50 पेज फिंच के हैं और 20 पेज जो हैं वो जावा के हैं, जिसमें वाइट जावा है वो 10 पेज हैं, सिल्वर जावा वो 5 पेज हैं और ग्रे जावा भी 5 पेज हैं। तो ये कुछ मुझे रिसीव हुआ है, इसी का मैंने ऑर्डर किया था, आपने पूरी क्वांटिटी में मुझे भेज दिए हैं। थैंक यू बिलाल भाई वंस अगेन। और इंशाल्लाह बाकी आगे जो भी प्रोग्रेस होगी इनकी वो भी इंशाल्लाह आपसे शेयर करूँगा। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़। तो नदीम भाई की आपने बातें सुनी और उनका फीडबैक आपने जाना, तो माशाल्लाह बड़े खुश है और माशाल्लाह सारे स्पेयर उनके पास ब्रीड कर रहे हैं। उन्होंने भी काफ़ी फिंचेस और जावा बढ़ानी है आगे फ्यूचर में और प्लानिंग करेंगे फ़ोन जावा वगैरह के बारे में भी। तो फ़ोन जावा उन्होंने अभी नहीं लगाई, मेरे पास माशाल्लाह लगे हैं पेयर। मेरे पास जो ब्रीड आएगी वो इंशाल्लाह फिर आगे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे उनका सेटअप बढ़ाएंगे। तो अब माशाल्लाह मेरे एक लाहौर में भी सेटअप है खालिद साहब का, ठीक है, और एक फैसलाबाद में ये सेटअप हो गया, नदीम भाई का सेटअप। तो मेरी अभी अपने सगे है, मतलब आप समझो कि ये बिलाल वर्ड कलेक्शन की ही सेटअप है। तो आपको जो भी रियायत, जो भी कंप्रोमाइज़, और इंशाल्लाह हम फ्यूचर में प्लानिंग कर रहे हैं काफ़ी सारी, कि जिस तरह काफ़ी सारे लोग होते हैं जो अफोर्ड नहीं कर सकते बर्ड्स लेना, तो उनको 5-5, 10-10 पेयर, 15-15 पेयर गिफ्ट करने का भी हमारा प्लान है कि उनको एक छोटा छोटा सेटअप बना के दें और इंशाल्लाह आगे फ्यूचर में जो है ना और बेहतरी की तरफ जाएंगे। तो आपको नदीम भाई का सेटअप चेक कराता हूँ, नदीम भाई का सेटअप आपको विज़िट कराता हूँ, हल्की हल्की जल्दियाँ लगाता हूँ। इंशाल्लाह अगली वीडियो में मैं आपको नदीम भाई का पूरा सेटअप विथ प्रोग्रेस कैसी आई है, ठीक है, फिंचेस की, जावा की, कॉकटेल की, प्लम एट की, उसके बाद एग्जीबिशन लव बर्ड, जो उनके पास बर्ड्स है, तो उनके जो है ना मैं आपको इंशाल्लाह प्रॉपर मैं आपको एक एक चीज़ दिखाऊंगा कि यार उनके पास ब्रीड कैसे आई है, सेटअप में क्या क्या लगा है, सेटअप के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है। तो इंशाल्लाह फ्यूचर में हम फैसलाबाद भी जाएंगे, नहीं भी अगले महीने। तो जैसे ही फैसलाबाद का विज़िट होगा तो मैं आपको सारा सेटअप भी दिखाऊंगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। यहीं से मैं आपसे चाहता हूँ इजाज़त और आप सेटअप को एंजॉय करें। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफ़िज़। Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I
think there's a reason though. Ups and downs just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.